ये देखो भाई, ये देखो मेरे घर के नीचे फुल स्क्वाड है। और मैं मोली हाथ में लेके इच्छाधारी एनाकोंडा की तरह यूं लहरा रहा हूँ। अबे यार, इन लोगों ने तो हदें पार कर दी कैंपिंग की। कोई ना यार, मैं ही परेशान हो गया कैंपिंग करते करते। स्मोक खत्म होने की वजह से मेरा कार्यक्रम रुक गया था, इसलिए दोबारा से प्रोग्राम स्टार्ट करने के लिए मैंने स्मोक कर दिया। चलो जय विक्टर दादा की लाइक करो, फॉलो करो, बाय मिर्जान।